गांव के एक आदमी ने बाजार से एक बड़ा सा तोता खरीदा। तोता अजीब बातें करता था, रात में किसी अनजान आवाज की नकल और दिन में छिपे हुए राज की बातें। आदमी डरता भी था, पर अकेलेपन में उसे सुनता रहा। एक रात तोते ने कहा, तेरे घर के पीछे जो पुराना पेड़ है वहां मत जाना। आदमी को शक हुआ और अगले दिन वो पेड़ के पास गया। वहां जमीन खोदी हुई थी और अंदर एक पुराना संदूक दबा था। संदूक खोलने से पहले तोता जोर से चिल्लाया, मत खोलना। आदमी के मन में सवाल उठ गया, आखिर तोता सच में दोस्त है या किसी खतरनाक राज का रखवाला।